दोस्तों, अगर आप लोग एप्पल को 24 घंटे के लिए फ्रिज में रखते हो तो उस एप्पल में जूस बन जाएगा। लेकिन इस बंदे को इस वीडियो पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता है। ये भी इसे ट्राई करने की सोचता है तो ये भी एक एप्पल को लेकर आता है और फिर उसे एप्पल को फ्रिज में रख देता है। फिर 24 घंटे बाद आकर निकाल लेता है। क्या दोस्तों, इस एप्पल में से भी जूस निकल पाएगा या फिर नहीं? लेकिन उसे देखने से पहले लोग राम जी और अल्लाह में से किसे ज्यादा पसंद करते हो? राम जी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप वीडियो को लाइक कर चैनल सब्सक्राइब करके रिमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर क्लिक करोगे तो ऐसा मैजिक होगा